Hello everyone, welcome back to my channel. Today we are going to continue our chapter 8 medieval architecture from class 7th SS semester 2. Rudra Mahalaya is a historical monument located in Siddhapur in Patan district on the banks of Saraswati river in the northern Gujarat. तो रुद्र महालय एक ऐतिहासिक अजूबा है जो कि पाटन जिले में सिद्धपुर जो कि उत्तर गुजरात में सरस्वती नदी के तट पर स्थित है. दिस मैग्निफिशेंट टेम्पल डेडिकेटेड टू लॉर्ड शिवा कॉल्ड एज द रुद्र महालय वॉज कंस्ट्रक्टेड बाय मूलराज सोलंकी एंड देन कंप्लीटेड बाय श्री सिद्धराज जैसी द देन रूलर ऑफ पाटन. द टेम्पल वॉज एन आर्किटेक्चुरल वंडर विद अ 3-story शिखर 1600 पिलर्स 12 एंट्रेंस डोर्स central mandap and porches on the east, north and south and sanctum in the west. Around the temple there were 11 shrines of Rudra. The eastern gate was adorned with beautifully carved toran with a flight of steps leading to the Saraswati river. The ornamentations of the temple was exuberant as shown by the elaborate and detailed carvings of the pillars and the beautiful toran which are the only remains of the temple today. तो भगवान शिव को समर्पित इस भव्य मंदिर को रुद्र महल कहा जाता है. ये मूलराज सोलंकी और फिर पाटन के तत्कालीन शासक श्री सिद्धराज जयसिंह द्वारा पूरा किया गया था. मंदिर 3 मंजिला शिखर 1600 स्तंभों 12 प्रवेश द्वारों केंद्रीय मंडप और पूर्व उत्तर और दक्षिण में स्थित पोर्च और पश्चिम में गर्भगृह के साथ एक अद्भुत आश्चर्य था. मंदिर के चारों ओर रुद्र के 11 मंदिर थे. पूर्वी द्वार को सुंदर नक्काशीदार तोरण से सजाया गया था जिसमें सरस्वती नदी की ओर बढ़ते कदम थे. मंदिर बहुत ही भव्य और मानो गहनों से सजा हुआ था जैसा कि स्तंभों और सुंदर तोरण की विस्तृत नक्काशी द्वारा दिखाया गया है जो कि आज के मंदिर के एकमात्र अवशेष हैं. नेक्स्ट इज पालिताना. द पालिताना टेम्पल्स ऑफ जैन्स आर लोकेटेड ऑन शेत्रुंजय हिल्स 51 or 60 kilometers southwest of Bhavnagar, Gujarat. There are approximately 863 temples starting from the peak to the base of the Shetrunjaya Hills. तो जैनों के पालिताना मंदिर गुजरात के भावनगर जिले में शेत्रुंजय की पहाड़ियों में लगभग 51 या 60 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में स्थित है. वहाँ से शिखर से लेकर शेत्रुंजय पहाड़ियों के आधार तक लगभग 863 मंदिर आप कह सकते हैं वहाँ पर हैं. The Palitana temples constructed in the marble and white stone are considered to be one of the most sacred pilgrimage centers by the Jains. Every devout Jain aspires to climb to the top of the mountain at least once in the lifetime because of its sanctity to attain Nirvana. The temple is associated with Bhagwan Rishabhdev, the first Tirthankar, who is also known as Adinath. It has ornate architectural motifs and the interior of the temples intricately carved with ceilings that have geometrical lace designs. The sculptures that adorn the marble temples present a feast to the eyes. Sri Him Acharya, Siddharaj Jaisi, Kumarpal and generation of Jains from all over the country had contributed to the best of their capacity to make Shetrunjaya Hill. पालिताना मंदिर संगमरमर और सफ़ेद रंग से निर्मित जैनों द्वारा पत्थर के सबसे पवित्र तीर्थस्थलों में से एक माना जाता है. प्रत्येक धर्मनिष्ठ जैन अपने जीवन काल में कम से कम एक बार निर्वाण प्राप्त करने की पवित्रता के कारण पहाड़ की चोटी पर चढ़ने की इच्छा रखते हैं. मंदिर सबसे पहले तीर्थंकर भगवान ऋषभदेव से जुड़ा हुआ है जिन्हें आदिनाथ के नाम से भी जाना जाता है. इसमें अलंकृत वास्तुशिल्प रूपांकन है और मंदिरों के आंतरिक भाग में छत के साथ नक्काशी की गई है जिसमें ज्योमेट्रिकल लेस डिज़ाइन है. संगमरमर के मंदिरों को सजाने वाली मूर्तियां आंखों को एक तरह से तोहफा पेश करती हैं. श्री हेमचंद्र आचार्य सिद्धराज जयसिंह कुमारपाल और देश भर के जैनों की पीढ़ियों ने शेत्रुंजय की पहाड़ी बनाने में उनकी सर्वश्रेष्ठ क्षमता का योगदान दिया है. नेक्स्ट इज सिद्धि सैयद जाली. The Siddhi Sayyid Mosque is one of the most famous mosque of Ahmedabad located near Lal Darwaja. It was built by Siddhi Sayyid or Siddhi Sayyid, a general in the army of the last Sultan Shamsuddin Muzaffar Shah III of the Gujarat Sultanate. The mosque is entirely arcaded and is famous for beautifully carved stone lattice work windows that is jalis on the sides and near arches. The rear wall
is filled with square stone pierced panels in geometrical designs. The two bays flanking the central aisle have stone slabs carved in designs of intertwined trees and foliage and a palm motif. अब हम बात कर रहे हैं सिद्दी सैयद जाली की। तो सिद्दी सैयद मस्जिद अहमदाबाद की सबसे प्रसिद्ध मस्जिदों में से एक है, जो लाल दरवाजा के पास स्थित है। ये गुजरात सल्तनत के अंतिम सुल्तान शमशुद्दीन मुजफ्फर शाह उनकी सेना में एक सेनापति सिद्दी सैयद या सिद्दी सैयद द्वारा बनाया गया था। मस्जिद पूरी तरह से मेहराबदार है और किनारे और पीछे की खाइयों पर खूबसूरती से नक्काशीदार पत्थर की जालीदार काम की जो खिड़कियां हैं उसके लिए काफ़ी प्रसिद्ध है। पीछे की दीवार ज्योमेट्रिकल डिज़ाइंस में चौकोर पत्थर के छेद वाले पैनलों से भरी हुई है। केंद्रीय गलियारे की दो पत्थरों की डिज़ाइन में उसको उकेरा गया है, जो कि पेड़ पत्ते और एक हथेले की आकृति बना रहे हैं। नेक्स्ट इज़ कांकरिया लेक। कांकरिया लेक इज़ द बिगेस्ट लेक इन अहमदाबाद गुजरात। इट इज़ लोकेटेड इन द सदर्न पार्ट ऑफ द सिटी इन मणिनगर एरिया। कांकरिया लेक वॉज बिल्ट बाय सुल्तान कुतुबुद्दीन एंड वॉज नोन एज कुतुब हौज और हौज ए कुतुबुद्दीन। टुडे इट इज़ नोन एज द कांकरिया लेक। इट इज़ अ पॉपुलर रिक्रिएशनल सेंटर एंड इज सराउंडेड बाई पार्क, बालवाटिका, चिल्ड्रंस गार्डन, अ बोट क्लब, नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम एंड अ जू। तो कांकरिया झील अहमदाबाद गुजरात की सबसे बड़ी झील है। ये दक्षिण में स्थित है और शहर का एक हिस्सा है जो कि मणिनगर इलाके में आता है। कांकरिया झील को सुल्तान कुतुबुद्दीन ने बनवाया था और तब कुतुब हौज या हौज ए कुतुब के नाम से जाना जाता था। आज इसे कांकरिया झील के नाम से जाना जाता है। यह एक लोकप्रिय मनोरंजक केंद्र है और पार्क, बालवाटिका, बच्चों के बगीचे, एक बोट क्लब, प्राकृतिक इतिहास संग्रहालय जिसे हम नेचुरल हिस्ट्री म्यूजियम कहते हैं और एक चिड़ियाघर से घिरा हुआ है। We have learnt about the various architectural monuments of Gujarat. Now we shall study about medieval architectural styles of Chola dynasty, the Delhi Sultanate and the Mughal Empire. तो हमने गुजरात के विभिन्न स्थापत्य स्मारकों के बारे में सीखा है। अब हम चोल राजवंश की मध्यकालीन स्थापत्य शैली, दिल्ली सल्तनत और मुगल साम्राज्य के बारे में पढ़ेंगे। Architecture of the Delhi Sultanate. Advent of the Turks influenced every aspect of the Indian culture in architecture. Turkish rule paved the way for the development of the Indo-Islamic style, which blended the Arabic, Persian, and Indian styles. There was extensive use of domes and arches. तुर्कों के आगमन ने भारतीय संस्कृति के हर पहलू को प्रभावित किया है। वास्तुकला में तुर्की शासन में इंडो इस्लामिक शैली के विकास का मार्ग प्रशस्त किया है, जिसने अरबी, फारसी, ईरानी और भारतीय शैलियों को मिश्र किया है, मतलब एक मिक्स किया है। गुबंद और मेहराब मीनारों का ज़्यादा से ज़्यादा इसमें उपयोग किया गया था। एंड मिनरेट्स, द मोन्यूमेंट्स ऑफ द सल्तनत एज वर डेकोरेटेड विद ज्योमेट्रिकल एंड फ्लोरल डिज़ाइंस बिसाइड सम इंडियन मोटिव्स लाइक द लोटस एंड द बेल। तो सल्तनत काल के स्मारकों को कुछ भारतीय रूपांकनों के साथ में, जैसे कमल और घंटी के अलावा, ज्योमेट्रिकल और फूलों के डिज़ाइन में भी किया गया था। नेक्स्ट इज कुतुब मीनार। द कुतुब मीनार ऑफ दिल्ली वॉज कमीशनड बाई कुतुबुद्दीन ऐबक, द फर्स्ट सुल्तान ऑफ दिल्ली, एंड वॉज कम्प्लीटेड बाई हिज सक्सेसर इल्तुतमिश। अ फाइव स्टोरीड बिल्डिंग, द मीनार इज मेड ऑफ रेड सैंडस्टोन एंड कवर्ड विथ इंट्रिकेट कार्विंग्स एंड वर्सेज फ्रॉम द कुरान। इट इज़ द टॉलेस्ट टावर ऑफ इट्स काइंड इन इंडिया। तो अब हम बात कर रहे हैं कुतुब मीनार की, जो कि दिल्ली में है। तो कुतुब मीनार दिल्ली का जो कुतुब मीनार है, दिल्ली के पहले सुल्तान कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा कमीशन किया गया था और उसके उत्तराधिकारी इल्तुतमिश द्वारा पूरा किया गया था। पांच मंजिला इमारत जो मीनार है, ये लाल बलुआ पत्थर से बनी है, यानी कि सैंडस्टोन से बनी है, और इसमें जो नक्काशी की गई है वो काफ़ी जटिल की गई है। तो इसमें कुरान के छंदों से जो छुपी हुई है, यानी कि इस पर जो पूरी लिखावट है उसमें कुरान के जो वर्सेस हैं उसको लिखा गया है, और ये भारत में अपनी तरह का सबसे ऊंचा टावर है। नेक्स्ट इज ढाई दिन का झोपड़ा। इट इज़ द फर्स्ट मॉस्क ऑफ इंडिया कंस्ट्रक्टेड बाय कुतुबुद्दीन ऐबक इन अजमेर। तो ये जो ढाई दिन का झोपड़ा है, ये भारत की पहली मस्जिद है जिसका निर्माण कुतुबुद्दीन ऐबक ने अजमेर में किया था। तो टिल हियर, इन आवर नेक्स्ट वीडियो विल कंटिन्यू द आर्किटेक्चर ऑफ चोला डायनेस्टी। बाय बाय।